लास्ट मंथ अभी न्यूज़ आई थी कि इंडिया की तरफ से एक मिसाइल, एक ब्रह्मोस मिसाइल मिस फायर हो गई थी, जो कि पाकिस्तान में 124 किलोमीटर बॉर्डर के अंदर जाकर के गिरी थी। और अभी एक रीसेंट एक और न्यूज़ आ रही है कि 3 बॉम्ब्स जो कि मिस फायर हो गए हैं, वो जैसलमेर में मोहनगढ़ ज़िले में जाकर के गिरे हैं। ये 3 बॉम्ब जो हैं, ये पोखरन फायरिंग रेंज से मिस फायर हुए हैं। और मोहनगढ़ में 60 किलोमीटर दूर जाकर के जो है डिस्ट्रिक्ट का जो हेडक्वार्टर है, वहाँ पे जाके गिरे और वहाँ पे 3 बड़े गड्ढे हो गए। और गनीमत इस बात की रही कि ये जो है एक ओपन फील्ड में जाकर के गिरे हैं। देखिए, वैसे तो ये कोई नई चीज़ नहीं है, काफ़ी कंट्रीज़ में, कई कंट्रीज़ जैसे कि अमेरिका तक भी इस तरह के इंसिडेंट देख चुका है, जहाँ पे मिसाइल्स या बॉम्ब जो है मिस फायर कर जाते हैं गलती से। लेकिन इस तरह के इंसिडेंट काफ़ी ज़्यादा जो है केयरफुली देखने चाहिए और अवॉइड करने चाहिए, क्योंकि इससे जान माल की हानि भी हो सकती है और इंडिया को इस पे काम करने की ज़रूरत है।